द सीन्स हमारी प्रियंका जी है। मेरी हिम्मत देखो, तब मैं खाने वाला शूट कर रही हूँ। नमक डाल रही है, देखिए और इनके नमक के बोतलों में चावल भी थोड़े प्रियंका एम्बैरेस होकर जा चुकी है। प्रियंका के दांत में बहुत दर्द है। नमक ढूंढ रही हूँ। प्रियंका नमक ढूंढ रही है। कहाँ है नमक प्रियंका भी गार्गल करने वाली है ताकि वो ढेर सारा खाना खाए, वो बहुत ज़्यादा भूखी है। हाय गाइस, हम एक बार फिर से वैलेंटाइन की वीडियो लेकर आ गए हैं और आज हम आए हैं द मार्केट प्लेस जो है कीर्ति नगर में। Yes. ये बहुत ही लिट प्लेस है, बहुत सुंदर एम्बियंस है यहाँ पे। एंड द बर्पिंग गर्ल्स आर हियर टू सेलिब्रेट द वैलेंटाइंस डे। Yes. वी आर गोइंग टू सेलिब्रेट अ वैलेंटाइंस डे विद ईच अदर। हमारे लाइफ में कोई नहीं है फिलहाल, तो इसलिए तो हम एक दूसरे के ही वैलेंटाइन है अभी। यस, आज के इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि हम कितने वैलेंटाइंस हैं एक दूसरे के लिए। प्यार मोहब्बत जाग रहा है हमारा। और प्रियंका को मैं अभी खिलाने वाली हूँ थोड़ा बहुत वैलेंटाइन स्पेशल खाना। और प्रियंका के दांत में बहुत दर्द है, बहुत। प्रियंका हैज अ विजडम टूथ कमिंग गाइस। प्रियंका गरारे कर रही है। हाय गाइस, प्रियंका इज गार्गलिंग। क्या हुआ है प्रियंका? क्या मुझे बहुत तेज दांत में दर्द हो, अकल दाढ़ आ रही है। तो अभी हम थोड़ा सा खाना खाएंगे एंड इट्स अ वैलेंटाइन स्पेशल। वी आर गोइंग टू सेलिब्रेट वैलेंटाइंस लैविशली। बहुत मजा आने वाला है। सो यस, स्टे ट्यून्ड टिल द एंड ऑफ इट एंड सी कि हमने कहाँ वैलेंटाइन सेलिब्रेट किया। एग्जैक्टली। और ये वाला जो वैलेंटाइन जो आज हम सेलिब्रेट करने आए हैं ना, ये बहुत स्पेशल है। स्पेशल क्यों है ये हम बाद में वीडियो के दौरान बताएंगे, तो एंड तक रहना। चले, ये बैठ गई मस्त, नीचे घास है ना, मजा। यू नो रस्टिक फील है यहाँ पे। वैलेंटाइन सेलिब्रेट करने के लिए जंगल से दूर हम मंगल करना। प्रियंका पहला प्यार थोड़ा ह्यूमनली होना चाहिए ना, थोड़ा नहीं। सो मीन यू आर। आपको दिख ही रहा होगा हम झूले पे बैठ रहे हैं। थोड़ा झूलो थोड़ा खाओ। लेकिन अच्छा एक्सपीरियंस है। मैं तो आलती पालती मार के बस बैठी हुई हूँ, झूला झूल रही हूँ, खाना खा रही हूँ। Listen, I have food in my mouth. सी, किसी को भी इतना प्यार से डेजर्ट खा रहे हो, वो आपको एकदम धुतकार दे, डांट दे। Oh my God! और ये है हार्ट शेप मिनी कटलेट्स। भाई सब कुछ ही दिल है यहाँ तो। टिपिकल वैसा वाला रेस्टोरेंट में जाने का मेरा मन नहीं था, ये थोड़ा अलग है। मैं ओहिनी को जिस स्टॉल पे अभी लेकर आई हूँ उसका नाम है उत्सव। यहाँ पे मैं बता दूँ, क्योंकि इस जगह का नाम है द मार्केट प्लेस। यहाँ पे बहुत सारे स्टॉल्स हैं और अलग अलग क्विजीन्स के स्टॉल्स हैं। तो आप हर जगह पे जाके इनका स्पेशलिटी इज बुफे। सो यू हैव टू हैव बुफे फूड हियर। हर एक स्टॉल पे हर एक क्यूजीन के स्पेशलिटी के हिसाब से इन्होंने बुफे क्यूरेट किया है। स्पेशल बुफेस बनाए हैं। यूरोपियन वर्ल्ड क्यूजीन आपको मिलेगा। यूरोपियन है, चाइनीज है, इंडियन है, देन यू हैव अ लॉट ऑफ लाइक मेडिटेरेनियन है। तो वर्ल्ड क्यूजीन है यहाँ पे और बुफे है। सो देयर आर लॉट ऑफ स्टॉल्स, लेकिन इस स्टॉल के बारे में कुछ स्पेशल है। ये स्टॉल इनका थोड़ा सा यू नो यूनिक है। तो बताओ क्या है इसका यूनिक? जैसे ओहिनी ने आपको पूरा मार्केट प्लेस के बारे ये मेरा नाम हमेशा ऐसे बोलती है गाइस। ओके, कट। सो जैसे कि इसने आपको मार्केट प्लेस के बारे में बता दिया, तो मैं आपको उत्सव के बारे में बताती हूँ। उत्सव का अभी करंट जो थीम है वो है वैलेंटाइन थीम। प्यार मोहब्बत इश्क रोमांस। एंड ये प्यार मोहब्बत में बह चुकी है। और ये जो स्टॉल है बेसिकली इन्होंने इस बार वैलेंटाइन के लिए
डेकअप किया है पूरा। हर बार इसका थीम जो है वो बदलता रहता है, जो भी उस टाइम पे कोई ओकेजन चल रहा है या स्पेसिफिक कुछ है उस हिसाब से। अभी पूरा फेस्टिवल्स के हिसाब हाँ से, फेस्टिवल ओकेजन हर एक हिसाब से। अभी थोड़े टाइम पहले इनका यहाँ पे एक और फेस्टिवल के लिए एक हाँ। सजा था ये, और अब क्योंकि ये वैलेंटाइंस वीक है और वैलेंटाइंस डे है तो देख सकते हो इसलिए दिल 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 हर जगह दिल, इतने दिल। Everywhere it's about hearts. Guys, if you want to eat hearts, if you want to go and look for hearts, come to Marketplace. Exactly. Because there is a lot of dil here. दिल की कमी नहीं है यहाँ पे. So there is a beautiful heart presented here, roasted vegetable pizza heart. और ये है चिकन कीमा पिज्जा, वो भी हार्ट शेप में। और यहाँ पे बहुत सारे चॉकलेट ब्राउनीज है, वो भी हार्ट शेप में. और ये जो है इनकी है फ्रेंच हार्ट चॉकलेट, That's also heart. हार्ट शेप। So everywhere. प्यार guys, खत्म ही नहीं हो रहा। प्यार खत्म नहीं हो रहा है। यहाँ पे बहुत सारा दिल है, हर खाने में दिल है। आप अपने दिल को लेके यहाँ पे आइए, दिल का पेट भरिए, क्योंकि बहुत सो मैंने इसे ये गिफ्ट दे दिया। अब हम जा रहे हैं खाने के लिए, क्योंकि मुझे बहुत भूख लग रही है और इतना दिल दिल देख के बस मेरा मन कर रहा है मैं फटाफट कुछ खाना खा लूं। तो खाने चलो। ये थोड़ा सा क्रीपी है। यार ये प्यार है गाइस, प्यार है ना? कमेंट डाउन बताओ प्यार है ना? इट्स सो क्यूट लाइक मी। ओके गाइस, ऑफिशियली आप इस टेडी की शक्ल और प्रियंका की शक्ल देखिए। शी इज डिक्लेयर्ड कि आई एम सेइंग दिस टेडी इज क्यूट लाइक मी, यानी मैं खुद को क्यूट बोल रही हूँ। प्रियंका, I'm really hungry. Let's eat now. Continental dish है ये. You can see chicken, which is basically garnished with mushroom and herbs and cream, and then is like roast chicken and vegetables over here, sautéed vegetables, delicious, healthy. So this is baked lasagna, baked veg lasagna. Lasagna बहुत ही delicious एक dish होती है, Italian dish होती है. इसके अंदर vegetables का लेयर होता है और ये चीज के साथ बेक किया जाता है. Oh my God, बहुत ज़्यादा आ रहा है उन्हें। Oh shit! Oh shit! What have I done? A second collateral damage. Happy Valentine's Day, Priyanka. Okay, I will have my vegetables now. थोड़ा सा चीज मैं भी ले लेती हूँ ऊपर का. और आपको एक मजेदार बात बताती हूँ, हमारे ऐसे कॉन्टिनेंटल यूरोपियन स्प्रेड के साथ प्रियंका ने कुछ ऑर्डर किया है ड्रिंक में. वो है देसी चाय. चाय पीने वाली है ये चाय. Can you यार believe देखो it? देखो आई सी चाय इज लाइक माई पहला प्यार। तो चाहे मैं कितने भी किसी भी रेस्टोरेंट में चले जाऊँ, चाय को मैं कभी नहीं छोड़ सकती। प्रियंका's game is strong. पहला प्यार चाय. चाय is like my Valentine's पहला food. प्यार। कुछ समझ आ रहा है? Valentine तो- प्रियंका गेम खेल रही है यहाँ पे. बड़ा सही connotation. नो गाइस आई विल टेल यू, सी पहला प्यार ऑलवेज रिमेन पहला प्यार। हाँ, तो चाय इज लाइक माई पहला प्यार। remains always पहला प्यार. पहला प्यार is चाय for प्रियंका. चाय, Boring. हाँ, चाय। मेरी शुरुआत भी सुबह की चाय से होती है और रात में मेरी चाय से साथ ही होती है। तो आई जस्ट लव टी एंड यू नो कितना मैं चाय पीती हूँ। Yes, I know. I absolutely. चाय लवर्स हिट लाइक द वीडियो। Oh Sorted. my god, look at this lasagna, guys. It's very like layered. बहुत vegetables है इसमें. And I think मैं पूरा 1 ग्राम एक साथ तू तो वैसे भी बड़ी बड़ी बाइट्स लेती है। बता टेस्ट कैसा है, फिर मैं ट्राई करूँगी। यम्मी। तो मैं ये ट्राई करती हूँ पहले हर्ब्स वाला। What are you doing this Valentine's Day? डेट पे कहाँ जा रही हो? तेरे साथ ऑफिस में। कैसा लगा? बहुत सॉफ्ट है और बहुत अच्छा है। देखिए, बहुत ही मतलब यूनिक तरीके से इन्होंने क्यूरेट किया है ये सब कुछ. इट्स नाइस. आई रियली लाइक इट. मतलब बहुत ज़्यादा यूजुअली आप बुफेज में जाएंगे तो चाइनीज, इंडियन, यहाँ पे आपको लजानिया मिल रहा है. यू आर गेटिंग लाइक कॉन्टिनेंटल. थोड़ा खाओ थोड़ा चढ़ाओ. इनके ना यहाँ पे बेसिकली ये है कि बूफे के सिस्टम में रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि आपको सिर्फ ये पर्टिकुलर आइटम्स ही मिल रही हैं जो आप खाओगे।
बहुत कुछ है यार, जैसा आपको पसंद है वैसा खाओ। ओके, मेरा फेवरेट तो ये क्रीमी चिकन रोस्टेड हर्ब्स वाला बहुत यम है ये। रियली नाइस, आई लव द सॉस, इट्स मशरूम क्रीम, बहुत डिलीशियस सॉस है। आई थिंक इट्स लाइक परफेक्ट कॉन्टिनेंटल, मतलब स्टिकिंग टू द रेसिपी, क्लासिकल है, बहुत यमी है, आई लव इट। सो मैं लजानिया अब ट्राई कर रही हूँ, लेट्स सी कैसा है। चीयर्स। क्रीम है, परफेक्ट है, मसालों का परफेक्ट ब्लेंड है। ओह माय गॉड। और वैलेंटाइन डे पे क्या करती थी तुम बचपन में? फॉरएवर सिंगल। खाना खाती थी। हम लोग अच्छा खाना खाते हैं, चाहे कोई भी ओकेजन हो। हमारे लिए सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है खाना। खाना तो हम लोग खाना खाते हैं, चाहे कुछ भी बेस्ट पार्ट हो, चाहे कुछ भी हो, सोम मंगल बुध शुक्र कुछ भी, चीज में खाना ढूंढते हैं। मेरे गले में स्पाइस झूले के और नुकसान भी हो सकते हैं कुछ, जो आपको दिख चुका है थोड़ी देर। हीरोइन बन के झूल रही है ऐसे ऐसे, तो हटके के खाना ना, मैं कितने आराम से सॉर्टेड हूँ। फाइन। पिज्जा कौन खाएगा प्रियंका? लेट्स टेस्ट एट लीस्ट। फिर हाँ, वी लव पिज्जा, बट क्या है कि दिल के टुकड़े हो रहे हैं। दिल तोड़ रहे हैं हम लोग थोड़ा थोड़ा करके। बहुत लोगों का। And this is going to go in Priyanka's mouth, as you expected, from my hands. Double meaning jokes going on all around. Please don't make it spicy. हाँ मैं संतुष्ट हूँ फिर। How's it, Priyanka? खाना ना कैसा है? बहुत हार्ड है, मुझे तो नॉर्मल वाली ब्राउनी पसंद आई। Yum. तीखा नहीं है, बेस्ट पार्ट तीखा नहीं है। That's her like scale. Yummy. और ये वाला पिज्जा ट्राई कर, जब थोड़ा दूर है, थोड़ा उसको तोड़ कर जैसे उसका दिल तोड़ दे। Let's go for it, guys. This is my favorite part of this show. दिल तोड़ना। Yes. I like this one more. मुझे ज़्यादा पसंद आया। I like this one ज़्यादा। I will make her eat the entire pizza for this. हाँ, दांत में टूट जाए बिल्कुल। पूरा पिज्जा खिलाऊंगी मैं। Okay guys, we are done talking. Now we are going to eat. ये मैं खिलाऊंगी गुरमी को। अच्छा खा ले अब तू खुद ही। नहीं तू ट्राई करेगी ना ये पहले। अरे यार ये होपलेस रोमांटिक। अच्छा है मेरा। It's a dry brownie. इट्स अ ड्राई ब्राउनी। इतना चॉकलेटी अगर आपको मेल्टिंग चाहिए तो नहीं है ये। Just telling you और guys. जैसा मुझे चाहिए, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मीठा मीठा नहीं पसंद करती, मेरे लिए तो बेस्ट है। दांत नहीं है फिर भी वेफर्स खाएगी ये। What do you want? मैं देख रही हूँ तुम कहाँ जा रही हो प्रियंका। मैं कहीं नहीं जा रही, मैं यहीं बैठी हूँ। तो मीठे के बाद थोड़ा नमकीन भी बनता है। We are having a lovely time guys and so should you. आपको अपना वैलेंटाइंस खाते खाते बिताना चाहिए। यार पार्टनर हो, पार्टनर ना हो, दोस्तों के साथ जाओ, घर परिवार के साथ जाओ, अकेले चले जाओ यार, वैलेंटाइन है, क्या फर्क पड़ता है। पार्टनर के साथ ही जाओ। अच्छा जिसका पार्टनर नहीं है वो क्या करे, जाए ना, मतलब कहीं। नहीं डोंट लिसन ढूंढे। गाइस, डोंट लिसन टू हर। दोस्तों में भी पार्टनर होता है, ठीक है, घर वालों में भी पार्टनर होता है। मेरी चाय आ गई, प्रियंका का पार्टनर आ गया। मेरा पार्टनर आ गया, मेरा वैलेंटाइन आ गया। पहला प्यार प्रियंका। थैंक यू सो मच। तो मेरा तो वैलेंटाइन आ गया, इसका मुझे पता नहीं। I love the cup, yeah. हाँ। It's really pretty. Wow. मेरा पहला प्यार तो मैं बहुत खुश हूँ। हमने तो अपना बहुत अच्छा वैलेंटाइन सेलिब्रेट किया है, क्यों? Yes, I loved it. Thank you so much, प्रियंका। बहुत मज़ा आया मुझे। आप भी आइए, अपना वैलेंटाइन सेलिब्रेट करिए और बहुत मज़े करिए, बहुत सारा खाना खाइए और थोड़ा सा टिपिकल खाना मत
खाइए अगर हाँ आपको यार। टिपिकल खाना खाना है तुम तो रोज ही खाते हैं क्योंकि ये लोग इतना ज्यादा हवा बनाते हैं वैलेंटाइंस डे का तो वैलेंटाइंस डे के लिए थोड़ा यूनिक हाँ। करने की कोशिश करिए एंड लुक लाइक यूनिक फूड लाइक वी डिड। इट्स अ डे ऑफ लव, प्यार का दिन है, जाओ आप भी घूमो फिरो, ऐश करो। प्यार का That's it. दिन या प्यार का दिन माय गॉड गाइस गेट अ लाइफ बट हैप्पी वैलेंटाइंस हैप्पी वैलेंटाइंस डे हैप्पी गाइस, वैलेंटाइंस डे वी लव फूड वी लव फूड वी लव फूड, बाय बाय। बैक अप ABP न्यूज आपको रखे आगे।